इन गोलियों का इस्तेमाल दायमी नज़ला व ज़ुकाम, खांसी और दमा में मुफीद है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज मैं एक यूनानी मेडिसिन के बारे में बता रहा हूं जिसका नाम हब्ब शिफा है। इन गोलियों का इस्तेमाल उन मरीज़ों में किया जाता है जिनको हमेशा ज़ुकाम या नज़ले की शिकायत रहती हो, या खांसी पुरानी हो गई हो, या दमा की शिकायत रहती हो। तो इन गोलियों के इस्तेमाल करने से उनकी ये दिक्कत जड़ से ख़त्म हो जाती है। इस्तेमाल करने का तरीका, एक एक गोली खाना खाने के बाद इस्तेमाल करें या सुबह शाम इस्तेमाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।